हेलो गाइस, देखिए हम लोग SSC CHSL का रिजल्ट कैसे चेक करेंगे 2020 वाला। आपको लिंक पे क्लिक करेंगे। देखिए डाउनलोड हो गया। यहाँ PDF में जाएंगे। देखिए यहाँ से रिजल्ट आप अपना देख सकते हैं। ठीक है, नाम वाइज रिजल्ट आप देख सकते हैं, रोल नंबर वाइज, नाम वाइज। ठीक है, देख सकते हैं। हम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। थैंक यू।